बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों तुहाडे अपने यूट्यूब चैनल लैया ट्रैक्टर खुश आमदीद। दोस्तों एक बहुत ही ज़बरदस्त ट्रैक्टर फीट 640 मॉडल 1978 फॉर सेल लैके हाजिर खिदमत। ट्रैक्टर देख लो जी, 78 मॉडल इटली असंबल ट्रैक्टर है जी। मेन शो इहदा देख लो, छत जिहड़ी है ट्रैक्टर दी इस पोजीशन दे विच है। ड्रो बार लगी हुई है, टूपा वगैरह हांडा इहदा जेन्युइन है जी। दोस्तों टायर जिहड़े ट्रैक्टर दे है अगले पिछले तकरीबन 6 तो 7 आने टायर है। शो पेटी शो जिहड़ा है ट्रैक्टर का जेन्युइन है। और ट्रैक्टर नूं जिहड़ा नंबर लग्या होया डेरा गाजी खान पंजाब का नंबर लगा होया। और मालिक के बकौल जी ट्रैक्टर तकरीबन जेन्युइन पोजीशन दे विच है। अगों पिछों वलैती है जी, वलैती क्रैंक है जी। और इंजन पंप मालिक के बकौल जी तकरीबन 14 आने है। बाकी दोस्तों तुसी ये ट्रैक्टर की लुक देख लो, पूरा ट्रैक्टर इस शेप का है। ट्रैक्टर की जिहड़ी लोकेशन है मुल्तान पंजाब दे विच ट्रैक्टर है जी। और जिहड़ी मालिक डिमांड कर रहा है जी 5,80,000 रुपये की डिमांड है, 580। और कुछ कमी बेशी भी हो जाएगी। तो जिहड़े मेरे दोस्त ने ट्रैक्टर लेना होवे राबता नंबर मैं डिस्क्रिप्शन दे रहा। राबता नंबर ते तुसी कंटैक्ट करके डील मार सकते हो। साडी इन्फॉर्मेशन अगर अच्छी लगे तो फिर इनू लाइक और शेयर जरूर कर देना। फिर मिलांगे। अल्लाह हाफिज़।